الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيدنا ومرشدنا محمد المصطفى وعلى آله اللقاء وأصحابه الهدى كما يحب ربنا ويرضى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. ولقنا بقوله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحبيب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم بعدد كل ذرة مئة أضعاف. عزیزان گرامی قدر، میرے نہایت ہی واجب الاحترام وابستگان سلسلہ عالیہ قادریہ محمودیہ اور دیگر متعلقات متمسکان سلاسل طریقت، اللہ تعالیٰ کا اللہ شکر ہے کہ جس نے ہمیں اپنے حبیب کی نسبت کریمہ کی سعادت عطا فرمائی. آج کی یہ مجلس جو آپ نے سجائی یہ آپ کی محبتوں کا شاہکار ہے اور یہ اظہار کر کے بتا رہی ہے کہ جوڑے پل کے اس علاقے میں رہنے والے خود رسول اللہ سے اور حضور کی اولاد سے کتنا پیار کرتے ہیں. میں آج کتاب کی نیت سے نہیں آیا تھا اور مجھے یہ معلوم بھی نہیں تھا کہ جوڑے پل والے مجھے پکڑ کے آج کتاب کے لیے بٹھا دیں گے، تو میری نیت میں آج خطاب کرنا نہیں تھا. یہاں میں سامنے پہنچا اور سیٹ اپ دیکھا تو مجھے کچھ تھوڑا سا شک پڑ گیا کہ آج انہوں نے خطاب ہی کرنا ہے، تو اور تو میں کسی موضوع پر بیان نہیں کروں گا. یقیناً آج اس مقصد کے لیے میں حاضر ہوں، تھوڑا سا اس سے متعلق کچھ معروضات آپ کے سامنے رکھ کر پھر جس مقصد کے لیے آئے آئے اس کی تکمیل کی طرف کر لیں گے. آپ کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت کو پڑھا ہے جس میں رب تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے اہدنا الصراط المستقیم. اس کا ترجمہ آپ کو بھی معلوم ہے ہمیں بھی معلوم ہے، جو شخص نماز پڑھنا جانتا ہے اور قرآن کی ابتدائی سطور جو ہے سورہ فاتحہ کی ان سے واقف ہے اسے معلوم ہے کہ سورہ فاتحہ مکمل نہیں ہوتی جب تک یہ آیت نہ پڑھی جائے، اور جب تک نماز مکمل نہیں ہوتی جب تک سورہ فاتحہ پوری نہ پڑھی جائے. تو یہ نماز کے تکملہ کے لیے، تکمیل کے لیے، مکمل کرنے کے لیے اور نماز کو صحیح معنوں میں ادا کرنے کے لیے اگر کوئی شخص جب تک سورہ فاتحہ کا ورد نہ کر لے، تکرار نہ کر لے، تلاوت نہ کر لے، اس کی نماز ناقص رہتی ہے. اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ وہ نماز نماز نہیں ہے جو سورہ فاتحہ کے سوا ہو، فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی. تو صرف یہ بات سمجھنا کہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی یہ بات بھی ادھوری ہے. پہلے تو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ فاتحہ کہتی کیا ہے، سورہ فاتحہ کے اندر بیان کیا ہے اور سورہ فاتحہ ہم سب کو عقیدہ کیا دے رہی ہے. تو شروع میں رب تعالیٰ نے
अपनी हम बयान फरमाइए और हम बयान करने का तरीका सिखाया है महबूब को। फरमाया कि मेरी हम किया करो तो इस अंदाज से किया करो। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सब कमालात की तारीफें अल्लाह के लिए है जो पालने वाला है कुल जहां जाता। अर्रहमान रहीम, आप बख्शिश वाला खास मेहरबान, मालिक यौमिद्दीन, वो मालिक है रोजे जजा का। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, यहां मालिक यौमिद्दीन तक जो है ये हमने बारी ताला है। और रब ताला ने हदीस कुर्सी में फरमाया कि आदि फातिहा मेरे लिए है, आदि फातिहा मेरे बच्चों के लिए। तो मालिक यौमिद्दीन तक आकर रब ताला की तौहीद का बाप यहां तकबीर तक पहुंचता है, जो अल्लाह ने खुद सिखाया कि फातिहा में तौहीद कैसे कही जाए, वो मालिक यौमिद्दीन पे आके खत्म हो जाता है। अब इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये मखलूक की तरफ से जो भी नमाज पढ़ता है वो ये कहता है कि ऐ खुदा, ऐ अल्लाह, इय्याका नअबुदु, खास करके हम तेरी ही इबादत करते हैं, व इय्याका नस्तईन, और खास करके तुझी से मदद पाते हैं। आगे मैंने जो आयात पढ़ी है, मैं यहां तक आपको तबीदन समझाना चाह रहा था ताकि मौजू जो है ये मरकूत हो जाए। आगे रब ताला ने फरमाया इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, तो आप मखलूक मांग रही है लेकिन मांगने का तरीका खुदा खुद सिखा। ये दुआ इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ये दुआ हम और आप मांगते हैं और खुदा से मांगते हैं। होना तो ये चाहिए था कि मखलूक को जो चीज चाहिए वो अपनी तलब के मुताबिक अल्लाह से मांग ले, लेकिन अल्लाह ने फरमाया ये फातिहा है, ये उम्मुल किताब है, ये सब अमीनल मसानी है, इसके बगैर कुरान मुकम्मल नहीं होता, इसके बगैर नमाज मुकम्मल नहीं होती। कोई और मांगनी है तो अपनी मर्जी से मांग लो, पर ये फातिहा जो नमाज में मांगनी है ये मेरी मर्जी से मांगनी पड़ेगी। खुद सिखाई कि इस तरह किस तरह फरमाया इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, मुझसे मांगना है तो कहो मौला चला हमें सीधा रास्ता, चला हमें सीधा रास्ता। मैं थोड़ी तेजी के साथ सफर करूंगा, आधे घंटे में अपना बयान पूरा करके तो फिर तंजीम साजी की तरफ चले। रब ताला फरमा रहा है चला हमें, बोलिए बोलिए, मैं आपको बड़ी कारामद बात बता रहा हूं, चला हमें। मुझे अब आपसे ये सवाल करना है कि अगर अल्लाह की बारगाह में ये दुआ कर ली जाए कि ऐ अल्लाह चला हमें सीधा रास्ता, तो अल्लाह को तो बड़ा अच्छा मालूम है कि सीधा रास्ता कौन सा है। जी सिराते मुस्तकीम क्या है, अल्लाह से बेहतर कोई जानता है? और अल्लाह से अफसह यानी फसीह, अल्लाह से अबलग यानी बलीग कोई है? जी तो फसाहत और बलागत, इस दोनों की कुछ शरायत है। बलागत में ये बात खिलाफ कायदे बलागत है कि बार बार कलाम का तकरार किया जाए, अल्लाह को ज़ेबा नहीं है। एक अच्छे फसीह बंदे को, बलीग बंदे को ये बात ज़ेबा नहीं है कि वो बार बार बात को दोहराए। तो ये कैसे मुमकिन है कि अल्लाह किसी बात को दोहराए? लेकिन अल्लाह दोहराता नहीं, दोहराता तब है जब किसी बात की अहमियत होती है। तो जब कह दिया कि मौला हमें चला सीधा रास्ता था और ये खुद अल्लाह ने सिखाया है तो इतना ही काफी था, तो अल्लाह सीधा रास्ता चला देता। कमाया नहीं, आगे फिर मांगो सिराप अल्लज़ी अनअमता अलैहिम, रास्ता वो जो होगा कि जिन पर अल्लाह ने इनाम फरमाया है। ऐ मौला हमें चला सीधा रास्ता, तो अल्लाह को तो मालूम है ना कौन सा रास्ता सीधा है। अल्लाह बंदे की दुआ सुनता है, कि जब मेरा बंदा मुझसे दुआ करता है तो उसकी दुआ को सुनता हूं, उसका जवाब देता हूं। जब मुझसे मांगता है तो जब बंदा मांगता है अल्लाह जवाब देता है, जैसा मांगता है वैसा ही जवाब देता है, या उससे बेहतर जवाब देता है, या उससे
बोलिए कुरान करीम के पांचवें सिपारे में अल्लाह ताला खुद इरशाद फरमा रहा है कि जब तुम्हें कोई सलाम करे तो तुम उस जैसा सलाम किया या वैसा ही जवाब दो या उससे बेहतर जवाब दो। तो सलाम का अदब अल्लाह सिखा रहा है, या वैसा जवाब दो जैसा सलाम किया। तहिया अरबी में जैसे तहियात उसने कहे वैसे ही तहियात के अल्फाज से तुम उसे पुकारो उससे बेहतर। तो अल्लाह अदब सिखा रहा है कि तुमसे कोई मांगे तो या वैसा दो जैसा मांग रहा है या उससे बेहतर दो। तो ये इंसानों को कायदा सिखा रहा है। तो खुद रब तआला की बारगाह का जो कायदा है, जो ज़ाबता है, जो उस्लूब है, जो उस्तूर है, अगर उस्लूब को सिखा रहा है कि तुमसे कोई मांगे तो वैसा दो या उससे बेहतर दो, तो खुद सारी कायनात का बादशाह कैसा नहीं रहा होगा कि जब कायनात उसके सामने हमारी बन के खड़ी हो गई। तो बेहतर ही मिलना होगा। तो फरमाया जब मुझसे सिराते मुस्तकीम मांगा है ना, तो फिर साथ ये भी कहा करो सिराते लदीन अनअमत अलैहिम, कि मौला रास्ता उन लोगों का चला जिन पर तूने इनाम फरमाया, जिन लोगों पर तूने बोलिए जिन लोगों पर तूने इनाम फरमाया। मुझे ये कहा गया कि आज निजी मीटिंग है, निजी मीटिंग के मौका पर हुजूर थोड़ा सा आपने अहमियत मुर्शिद, जरूरत मुर्शिद और तरीकत की जो अहमियत इंसान की जिंदगी में है उस पर थोड़ा सा बयान रोशनी डाली। तो पहली बात तो यह है कि मैं तरीकत पे रोशनी डालू, तरीकत तो इतना दुलानी जहान है कि करोड़ों लोग तरीकत की रोशनाई के साथ रोशन हो रहे हैं। इसकी रोशनाई रोशन कर रही है। तो फर्दे वाहे वहां पर क्या रोशन डाले, वो खुद इतना रोशन हो। लेकिन इस आयत से साबित होता है कि रब ताला ने फरमाया सिराते मुस्तकीम वो है कि जो इनाम याफ्ता लोगों का रास्ता है, जो इनाम याफ्ता लोगों का रास्ता है। अब इनाम याफ्ता लोग कौन है, इसी पर कुरान करीम में, कुरान करीम के पांचवें सिपारे में रब ताला ने इरशाद फरमा रखा है وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَئِكَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔ فرمایا کہ بات کہ میں نے کی ہے نا کہ انعام یافتہ لوگوں والی دعا مانگا کرو، صراط مستقیم وہ مانگو جو انعام یافتہ لوگوں کا رستہ ہے۔ تو میں یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ انعام کس کس پر ہوا ہے ताकि बाद में हाथ भी खड़ा हो कि ये ना कह दे कि इनाम उन पर भी हुआ है, इनाम गुलाम पर भी हुआ है। रब ने फरमाया मैं बता रहा हूं सुनो इनाम किस किस पर हुआ। फरमाया वमन युति अल्लाह व रसूल, जिसने इताअत की अल्लाह की वर रसूल और रसूल की, फउलाइक अनअम अल्लाह अलैहिम मिन नबियीन, बस ये वो लोग हैं जो नबियों में से, बोलिए और ये सिद्दीकों में से है, वशहदा और ये शहीदों में से है, वसालिहीन और ये अल्लाह के मुकर्रम पाकीज़ा औलिया में से है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और फरमाया अगर अच्छी दोस्ती तुम देखना चाहते हो ना कि बेहतरीन दोस्ती और रफाकत कौन सी है, तो वो ये नबियों की दोस्ती है, शहीदों की दोस्ती है, सिद्दीकों की दोस्ती है या वलियों वाली दोस्ती है, ये सबसे अच्छी दोस्ती है। तो इसकी तरफ रब ने कहा फरमाया कि अब सिराते मुस्तकीम मांगना है तो मुझसे मांगो, कौन सा रास्ता फरमाया मौला ये कहो मौला क्यों के रास्ते में चला, मौला हमें सिद्दीकों के रास्ते में चला, मौला शहीदों के रास्ते में चला, मौला सालिहीन के रास्ते में चला, मौला शहादा के रास्ते में चला और मौला अपने पाक वलियों के रास्ते पर चला। अगर किसी दोस्ती के मुताल्लिक आप फैसला दे दें कि वो बड़ी अच्छी दोस्ती है तो आपका फैसला आपका दोस्त ही मानेगा, आपके मोहल्लेदार मान लेंगे जिनसे ताल्लुक है, तो आपका फैसला इतना पक्का नहीं हो सकता जितना फैसला मस्जिद के इमाम का पक्का हो सकता है।
मस्जिद के इमाम का इतना पक्का नहीं हो सकता जितना आपके इलाके के मुफ्ती का पक्का हो सकता है, मुफ्ती का इतना पक्का नहीं हो सकता जितना मुफ्ती पाकिस्तान का पक्का हो सकता है, मुफ्ती पाकिस्तान का इतना पक्का नहीं हो सकता जितना मुफ्ती आजम का पक्का हो सकता है, मुफ्ती आजम का इतना पक्का नहीं हो सकता जितना हुजूर के किसी सहाबी का हो सकता है, हुजूर के सहाबी का इतना पक्का नहीं हो सकता जितना रसूलुल्लाह का अपना फैसला पक्का हो सकता है, और रसूल वो फैसला इतना ही पक्का है जितना कुरान का फैसला पक्का हो सकता है। पर मैं ना मानूं मुझे हक है, कोई दूसरा ना मानूं मुझे हक है, अब कहने वालों ने मुझे हक है, बड़ी अच्छी दोस्ती है, इतनी पक्की बात आई है, दोस्ती वो करो जिसको अल्लाह दोस्ती हो रहा है, कि ये अल्लाह का फैसला है कि दोस्ती करो, अल्लाह का फैसला है कि दोस्ती कूनु मा सादिकीन के लिए यही हुक्म है, और जा बजा वरकाउ मा राकिईन यहां भी यही हुक्म है, रुकू हर एक तो नहीं करता ना, रुकू वही करता है कि जो अल्लाह का वली होता है, और सजदा भी हर एक नहीं करता, सजदा वो करता है जिसे वो पसंद फरमा देता है। एक बुजुर्ग थे, उन्हें किसी ने कहा बड़ी इबादत करते कायम लाइल सायम दहर, तो किसी ने नहीं, शैतान एक दफा शक्ल इंसानी में आया, आका बुजुर्गों से कहने लगा कि ए अल्लाह के वली, ए साजिद, ए आबिद, ए राके, तू इतनी इबादत करता है, तू उसको हर वक्त याद करता रहता है, जरा ये भी तो बताना कभी उसने याद किया है, क्योंकि ये तो टू वे ट्रैफिक है, ये टू वे ट्रैफिक मोहब्बत जो है ये टू वे ट्रैफिक है ना, कुछ इशारे वहां से अगर आंख के हो जाए तब इधर कुछ दिल में चंगारी निकलती है, जहां थोड़ा सा पर्दा बेनकाब हो मोहब्बत में ही हुआ हुआ, जहां हर वक्त ही जाम रहे वहां कहां मोहब्बत होती है, तो कोई कह सकता है कि अल्लाह से मोहब्बत के बारे में पीर साहब आपका कहां गलत साबित हो सकता है, मैं कहूंगा नहीं, किसी ने अल्लाह को नहीं देखा तो इस पर यह बात भी नहीं है कि देखे मोहब्बत नहीं होती, नहीं अल्लाह की बात और है कि ऐ मुस्तफा खुश रहे थे देखने वाले, वरना किसने खुदा को देखा, कहीं मोहब्बत होती है चेहरे देखकर और खुदा से मोहब्बत होती है मुस्तफा को देखकर, किसी शायद कहा ना कि खुदा की जलवा गरी का अजब फसाना है, खुदा की जलवा गरी का अजब फसाना है, नबी को देख के ईमान खुदा पे लाना है, खुदा की जलवा गरी का अजब फसाना है, नबी को देख के ईमान खुदा पे लाना है, देखना हबीब को है और ईमान हबीब में लाना है, देखना हबीब को है ईमान हबीब में लाना है, तो इसलिए बात इतनी सी है कि मोहब्बत तब होती है जब किसी का जलवा रूनुमा होता है, तो खुदा से मोहब्बत क्यों हुई, इसलिए कि महबूब खुदा को देख के आए हैं, तो अब बात इतनी सी है, जो रुकू करते हैं, जो सुजूद करते हैं, वो सब अल्लाह के वली, तो फरमाया इनसे दोस्ती कायम करो, कूनु मअस्सादिकीन, इनसे दोस्ती कायम करो कि जिन्होंने उनसे दोस्ती बना ली, उससे दोस्ती बना ली, तो इनका फायदा क्या है, दोस्तियां बनाने का क्या फायदा है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी
हुजूर की बारगाह में आए और आकर अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुइला रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हदीस के अल्फाज, सुइला रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन रजुल हक कौमन वलम यलहक बिहिम, कि हुजूर से पूछा गया, हुजूर एक ऐसा शख्स है कि जो किसी कौम से मोहब्बत करता है, कुछ लोगों से मोहब्बत करता है, लेकिन उनसे मिल नहीं सकता, मोहब्बत अल्लाह के लिए करता है, अल्लाह के लिए, लेकिन वो दुनिया में उनसे मिल नहीं सका, तो इस मोहब्बत का फायदा क्या है? तो हुजूर ने फरमाया उसे परेशान होने की क्या जरूरत है, अल मरउ मा मन अहब्बा, फरमाया कयामत के दिन आदमी उसी के साथ होगा जिससे मोहब्बत करता होगा। तो हजरत अबू ज़र ग़फ़ारी होंगे जो साहबी हैं, वो भी बैठे हैं मजलिस में, उन्होंने हुजूर से अर्ज किया, या रसूल अल्लाह ये बात तो समझ आ जाती है कि अगर आदमी आदमी से मोहब्बत करता हो, रजुल रजुल से मोहब्बत करता हो, तो उसे अल्लाह कयामत के दिन इकट्ठा कर देगा। तो सरकार ये तो बताए ना, अगर कोई अल्लाह से मोहब्बत करता हो तो, अब साहबी है ना हुजूर के, उन्हें भी पता है ना कि जिस करीम की बारगाह में सवाल कर रहे हैं जवाब जरूर मिलेगा, और हुजूर ने भी ये बात तो कह दी है जो जिससे मोहब्बत करेगा उसके साथ होगा। तो हुजूर ने ऐसे ही तो नहीं फरमाया, वो हकीम है और हकीम में मुतलक है कि आता है अल्लाह की आता से हकीम है मुतलक, अल्लाह जाती तौर पे और मुस्तफा खुदा की आता से हकीम है। हुजूर ने जब फरमाया तो सहाबी ने सवाल किया, क्योंकि सहाबी को भी मालूम था ना कि आज पूछ लो जो हुजूर से पूछना है, ताकि कल कुछ दीवाने आएंगे जो मुस्तफा को भी नहीं देखे रहेंगे, उनके बारे में जरा पूछ लिया जाए, शान की भी साबित हो जाए। तो पूछा हुजूर, अगर कोई अल्लाह से मोहब्बत करता हो उसके बारे में क्या है? तो हुजूर ने फरमाया अंता अबू ज़र, क्या तू अबू ज़र ही है ना, अल मरउ मा मन अहब्बा, आदमी उसी के साथ होगा जिससे मोहब्बत करेगा। सुभान अल्लाह। फिर सवाल किया, जो अल्लाह से मोहब्बत करता हो उसका क्या फैसला होगा? तो फरमाया या अबू ज़र अंता, तू अबू ज़र है ना, तेरा नाम ही अबू ज़र है ना, जो अल्लाह से मोहब्बत करता होगा उसकी क्या क्या होगा? अब अल्लाह तो मकान से पाक है, जिस्म से पाक है, तो ये मैयत अल्लाह की कैसे हो गई? ये अल्लाह के साथ वाली बात कैसे हो गई? अगर कोई अल्लाह के साथ रख दिया जाए तो ये शिर्क होता है, तो ये वही हस्ती फरमा रही है जिसने खुद शिर्क कर दिया है। अल्लाह के साथ होगा तो इस पर हुजूर ने जवाब नहीं दिया, इस पर अल्लाह ने खुद जवाब दिया, फरमाया बाबू ये तुझसे पूछते हैं ना और तुम मेरी तरफ से जवाब दे रहा है, अब मैं खुद जवाब देता हूं, बात मेरी है, जवाब मेरी है, ये बोल के बता दे, आना चाहिए तुम पर पकड़नी, फरमाया वो मैं करता है, तनहा होता है, वो खुद तनहा करता होता है, लेकिन जब वो मेरा मेरा करता है, मैं उसके साथ बैठा हूं, जो मेरा जिक्र करता है मैं उसका हम जलीस होता हूं, मैं उसका, बोलिए ना, ये मजलिस है ना, मजलिस जलीस मजलिस से ही है, जुलूस से है, जलसा से है, तो हम सारे इकट्ठे बैठे हैं, हम 40 से, हम सारे 40 से, और ये जो कुछ हो रहा है ये मजलिस है, और इसमें बैठने वाला 40 भी है और जलीस भी है, और ना बैठने वाला, खैर जो भी है उसके लिए दुआ है कि अल्लाह उसको बैठने की तौफीक दे, तो हम जलीस हैं, और इस वक्त मैं बयान कर रहा हूं, आप सुन रहे हैं, तो आप मेरे हम जलीस में, आपका हम जलीस, तो बात समझने वाली है, मैं और आप यहां मजलिस में बैठे हैं तो हम जलीस, इसलिए कि हम सब बशर हैं, इंसान हैं, हम जलीस हो सकते हैं, हम इकट्ठे 40 हो सकते हैं, लेकिन ये कैसे हो सकता है कि खालिक और मखलूक दोनों एक ही मजलिस में बैठे बैठे बैठे, अगर मेराज में मुस्तफा काबा का हुसैन पे जाकर खालिक के पास बैठे और अल्लाह की कुर्बतों और मजहबों से आशना हो रहा हो तो बहुत सारे लोग नहीं मानते, तो एक आम बंदा कैसे अल्लाह का जलीस हो सकता है? तो रब फरमाता है कि किसी बंदे का कलाम नहीं है, ये मेरी अपनी बात, ये मैं कह रहा हूं, ये बंदा नहीं कह रहा, वो तो ऊपर कहीं अकेला बैठा है, उसे तो मालूम ही नहीं है कि कहां बैठा है, खुद आया बैठा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
मैयत वाली बात समझिए, ये जो वलियों का सिलसिला है ये मुत्तसिल है, ये जुड़ा हुआ है। कहां से? आप अपने पीर के हाथ पे हाथ देते हैं, आपका मुर्शिद इस हदीस से साबित हुआ कि वो मैयत खुदावंदी देनी है। वो हर बात मैयत है, बोलिए ना। देखिए ना, जब आप किताब के लिए पहले नहीं बताएंगे तो फिर किताब तो ऐसे ही होगा। मैं इल्मी गुफ्तगू करूंगा तो आपके लिए पेचीदा हो जाएगा, लेकिन चूंकि अकीदा समझाना है और जब तक मैं अकीदा समझा लूं तब तक यहां आने का मकसद नहीं। तो ऊपर से अल्लाह का फैलान बच रहा है, नीचे से मुस्तफा का फैलान जा रहा है। ये जन्नतें दोनों फैलानों के दरमियान में है। उधर से फैलान तौहीद आ रहा है और इधर से फैलान रिसालत जा रहा है। जिसने दोनों को पकड़ लिया है अल्लाह उसको पता करके कदम में बिठा देता है। जो इल्लियीन का मुकाम है, मुकाम इल्लियीन, वो भी अर्श के नीचे, वो भी अर्श के नीचे है। तो बात इतनी सी है कि अर्श जन्नतें तो सारी आसमानों पर है, तो ये जो जगह जहां अल्लाह का जिक्र किया जाता है ये जन्नत का बाप बन जाती है। फिर बात समझने वाली है ना कि अल्लाह जन्नत को तो यहां नहीं लाता, इसी जगह को इतनी रिफाकत आता होगा कि ये जन्नत जैसी हो जाती है। क्योंकि अल्लाह जिस शय को बुलंद शान दे दे, ये उसकी अपनी शान का खिलाफ है कि उसकी शान को घटा दिया जाए। तो अब अल्लाह ताला जन्नत का कोई मुकाम उसे अखर नहीं ठहराता, उसकी हालत नहीं फरमाता, उसको कम कर नहीं करता, बल्कि जिस जगह का भी जन्नत की नजर सजाई जाती है उसे बुलंद होता है, जन्नत जन्नत की बुलंदी अता फरमा देता है। तो इसी तरह जिक्र करने वाला ये हमारा अकीदा है और ये मुहद्दिसीन की सिखाई हुई बात है। अल्लाह ताला जमीन पर उसका हुक्म नहीं होता, बल्कि जिक्र करने वाले को इतना बड़ा बुलंद कर देता है कि जहां आसमानों में उसके खुदे उसका लहू है वहां बुलंद करके ले जाया करता है, वहां बिठा दिया करता है। तो ये मैयत का फायदा है। ये किसका फायदा है? मैयत कहते हैं ये किसी की पैर कर लेना, किसी की संगत इख्तियार कर लेना, किसी की सोहबत इख्तियार कर लेना, किसी को अपना पेशवा अपना रहनुमा बना लेना, उसकी मजलिस में बार बार जाके बैठना, उसके कलाम को, उसके बयान को, उसके मलफूजात को, उसकी गुजारिशात को सुनना, उसका समाज सेवा करना और उससे फायदा पाना, इस्तेफादा करना, इस्तेफादा करना, दोनों फायदा भी पाना और फैज भी पाना, इसको कहते हैं संगत, इसको कहते हैं सोहबत। तो रब ने कुरान में फरमा दिया फरमाया सच्चों के साथ हो जाओ, तो फायदा क्या है? फायदा हुजूर ने बताया, फरमाया अल मरु मा मन अहब्बा, आदमी उसी के साथ होगा जिससे मोहब्बत करता होगा। तो फायदा फायदा ये है कि दुनिया में आदमी के साथ होगा, लेकिन अब्दुल कादिर जिलानी का भी मैं यहां होके आते होंगे वही मोहब्बत के साथ होगा। शहंशाह इस्लाम का गुलाम कयामत को जिन शहंशाह इस्लाम होंगे उनके साथ होगा, शहंशाह सोहबत का गुलाम अपने पेशवा के साथ होगा और मोइनुद्दीन हिंदुल वली का गुलाम मोइनुद्दीन के साथ होगा। जिधर जिधर जाएंगे उधर उधर होगा। तो इसलिए ये तो बात है ना सोहबत, अगर किसी की सोहबत इख्तियार कर ले तो ये मुकाम मिल जाता है, किसी के मुरीद हो जाए तो ये शान मिल जाती है। मैं आपको एक बंदे का बताता हूं, मुरीद हो जाना ये बहुत आगे की बात है। हुजूर गौस पाक रजी अल्लाह तआला को फरमाते हैं कि जिस शख्स ने ये कह दिया कि जो मुल्हिक हो अकीदत से मुरीदों में वो दाखिल है, जो मुल्हिक हो अकीदत से मुरीदों में वो दाखिल है। ये हजरत साहब ने जो कसीदा होसिया लिखा है, खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आलम का, मुरीद अल्लाह ने हमको बनाया गौसे आलम का। उसमें हुजूर गौस पाक के शेर का तर्जुमा करके आपने उर्दू में शेर लिखा, जो मुल्हिक हो अकीदत से मुरीदों में मुदाखिल। गौसे आजम की मुरीदों की शान ये है कि गौस पाक बगदाद में और मुरीद कहीं दूर मशरक में, और उसने दिल से कह दिया कि मैं बगदाद वाले का गुलाम मैं गौसे आजम का मुरीद हो गया, वो मेरे इमाम है, मेरे पेशवा है, बैठ नहीं कर सका। तो मेरे मुरीद पर ऐसे हैं जैसे आप के ऊपर हावी हुआ करता है।
آپ فرماتے ہیں کہ اگر میرا مرید مشرق میں ہو اور وہ وہاں مشکل کا شکار ہو جائے, فرمایا اس کی پرواز نہیں ہے تو کیا ہوا, موسع آزم کی بڑی پرواز ہے, میں مشکل میں پھنسے ہوئے مرید کی مدد کے لیے مغرب سے پرواز کر کے آ جائے گا. تو جس شخص نے یہ کہہ دیا کہ میں عبد القادر جیلانی کا ہو گیا, فرمایا قیامت کے دن جب قادریوں کا جتھا آئے گا, قادریوں کا لشکر آئے گا, تو وہ میری بیعت تو نہ کر سکا تھا لیکن دل سے جانتا تھا کہ میں غوث اعظم کا پیر ہوں, بیعت نہیں کر سکا. کیا ہوا, میرے مریدوں کو میں وہ بندہ بھی داخل ہوگا, وہ بھی شامل ہوگا. تو یہ تو جو مرید ہو گئے ان کی شان, جس نے ارادہ کر لیا اس کی شان. ایک بندہ ایسا ہے جس نے ارادہ تو کیا لیکن ارادہ پورا نہ ہوا. حضور کی حدیث, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا جس نے 99 قتل کیے تھے. کتنے؟ 99. بولیے 99. اونچا بولیے 99. آپ کو معلوم ہے قتل کی گریویٹی کیا ہوتی ہے, قتل کی سینسیٹیوٹی کیا ہوتی ہے, اس کی سویئرنیس کیا ہوتی ہے, اور یہ جرم کتنا خطرناک جرم ہے اور کتنا شدت والا جرم ہے. یہ معمولی جرم نہیں ہے, آپ کو معلوم ہے کہ نہیں. ایک قتل کوئی بندہ کرے تو لوگ اس سے پچھتے پھرتے ہیں, یہ قاتل. تو جس نے 10 کیے ہوں, جس نے 20 کیے ہوں, جس نے 50 کیے ہوں, یہ سارے نیچے ہیں جس نے 99 قتل کیے ہوئے. 99 قتل, بس اللہ نے دل میں ہدایت کا نور ڈالنا تھا, ڈال دیا. 99 قتل کرنے کے بعد سوچا کہ اب توبہ کر لینی چاہیے, اب توبہ کر لینی چاہیے. کسی سے پوچھا کہ مجھے کسی ایسے عالم کا پتا بتا کہ جو مجھے توبہ کروا دے. کسی نے عیسائی راہب کا بتایا, پادری کا, کہ جاؤ وہ ہر وقت ذکر اللہ میں مغرب رہتا ہے, عیسائی ہے, اس کے پاس چلا جا شاید تیرا کام بن جائے. اس کے پاس گیا, عیسائی تھا تو اس کے پاس گیا, جا کر کہا میں توبہ کرنا چاہتا ہوں, 99 قتل کیے. اس نے کہا 99 قتل کیے ہیں, اب توبہ کا کوئی رستہ نہیں. اس نے جب یہ سنا کہ اب توبہ کا کوئی رستہ نہیں, وہ بڑا خاطر کبیدہ خاطر ہوا, رنجیدہ ہوا. اس نے سوچا 99 کیے ہیں, توبہ نہیں ہو سکتی, لہذا میرے لیے توبہ کا دروازہ ہی بند ہے. تو چلو جہاں 99 کیے تھے وہ صحیح صحیح قتل کر دیا, 100 پورے ہوئے. پھر اس کے دل میں اللہ نے یہ بات ڈال, اس نے پھر سوچا توبہ کر لینی چاہیے. کسی سے پوچھا کہ کسی عالم کا پتا بتاؤ, کسی نے کہا کہ کوئی اور تو نہیں ہے, یہاں سے کچھ دور ایک بستی ہے, وہ اللہ والوں کی بستی ہے, وہاں کچھ اللہ والے ہیں جو ہر وقت ذکر اللہ میں مگن رہتے ہیں, اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور ہر وقت اس کی یاد میں مصروف اور مشغول رہتے ہیں. تو جا تو بھی اس بستی میں چلا جا, شاید تجھے کوئی ایسا بندہ مل جائے جو تجھے توبہ کروا دے, تیرا کام بن جائے. اس نے سنا, بستی کا پتہ لیا, اور حدیث کے الفاظ ہیں یہ, اس بستی کا نام کفرا یا کفرا تھا, اور جس بستی کی طرف جانے لگا اس کا نام نصرا یا نصرا تھا, یہ دونوں نام. تو اپنی اس کفرا یا کفرا بستی سے نکلا, راستے میں پہنچا, آدھے راستے تو اس کی اجل آ گئی, وقت پورا ہو گیا, اس کی اجل آ گئی, مر گیا, آدھے راستے میں پڑا ہوا. فرشتے آ گئے, موت کے فرشتے, عذاب کے فرشتے اور ثواب کے فرشتے دونوں آ گئے. چونکہ یہ نکلا تھا توبہ کے لیے, توبہ کی تو نہیں تھی, تو عذاب کے فرشتے کہنے لگے کہ توبہ نہیں کی, اس کو ہم لے کے جائیں. ثواب والے کہنے لگے نہیں, اس نے ارادہ تو توبہ کا کر لیا تھا, اس کو ہم لے کے جائیں. تو جھگڑا ہو گیا, تو اللہ نے فرشتہ ایک اور بھیج دیا دونوں کے درمیان تحکیم کے لیے, فیصلے کے لیے ایک تیسرا فرشتہ بھیجا, اور اس کو اس فرشتے کو کہہ کر بھیجا کہ دونوں سے کہو کہ زمین ماپ لے, جس بستی سے نکلا ادھر کی ماپ لے, جس طرف جا رہا تھا ادھر کی ماپ لو, جدھر کی کم نکلے اسے ان کے زمرے میں ڈال دو. اور ادھر زمین کو حکم دیا کہ اے زمین, یہ میرے ولیوں کا ارادہ بنا کے نکلا ہے, یہ پاکوں کی طرف جانے کو نکلا ہے, یہ میرا ہونے کو نکلا تھا, یہ میرا ہونے کو نکلا تھا, یہ نہیں ہے.
गुनाहगारों वाली बस्ती की जमीन जितनी निकली उससे देखो वाली बस्ती की जमीन एक बार इसका भी निकली। जब कम निकली तो उसको सवाब वाले फरिश्ते साथ लेकर चले गए, तो रब ताला ने कोया इस पे फैसला कर दिया कि वली की मौत की तरफ जाने वालों, मेरे बाबा की तरफ कदम उठाने वालों, सुन लो, जो बाबा की वली से उसको भी पाप के जुमरे में लिख दिया, उसको भी अपने मुकर्रबीन के नामों में शामिल कर लिया। तो मालूम यह हुआ वलियों की बारगाह बड़ी शान वाली होती है, बड़ी इसकी ये शान क्या कम है कि कोई आ जाए तो अलग बात है, अभी कोई आने का इरादा भी कर ले तो उसका हाल बदल जाया करता है। तो निगाहें वली पे ये तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। और हजरत साहब एक शेर बुलाया करते हो, आप इशारा फरमाया करते, आ गए जब मौत ने कतरे को दरिया कर दिया, पड़ गई जिस पर निगाह बंदे को सुखरा कर दिया। आ गए जब मौत ने कतरे को दरिया कर दिया, पड़ गई जिस पर निगाह काफिर को मोमिन कर दिया। एक वाक्य मैं आपको सुनाऊंगा, उसके बाद फिर जो अपनी तंजीम की जो तश्कील की सूरतें हैं उसकी तरफ चलते हैं। हुजूर गौस पाक रजी अल्लाह तआला को आपका महीना है, आपके जमाने में एक शख्स था जिसने अपने तई अपने अंदर ये ख्याल कर लिया था, ये बड़ा सुनने वाला बात है, अपने जहन में खुद इख्तिरा कर ली ये बात कि मुर्शिद कामिल वो होता है कि जो नमाज के लिए निकले मस्जिद की तरफ, तो उसका मुंह जो है वो मस्जिद की तरफ हो और उसके लोटे की टूटी जो है वो मगरिब की तरफ होनी चाहिए, यानी उसी तरफ जिस तरफ निकले उसी तरफ। उसने अपने तय ये सोच लिया कि निकले तो मुंह मस्जिद की तरफ और लोटे की टूटी मगरिब की तरफ, और लोटा उसके दाएं हाथ में हो वो मुर्शिद कामिल होता। देखिए हर बंदे की अपनी सत्ता है, हर बंदे की अपनी सोच है, आप अपने एतबार से सोचते होंगे। अल-मर्उ यकीसु अला नफ्सिह, आदमी अपने ऊपर हर एक को कयास करता है। अब उसके दिमाग की जो सत्ता थी उसने वो सोचा कि मुर्शिद कामिल ऐसा होगा, बड़ा अरसा तलाश करता रहा, इन शराइत के साथ मुर्शिद कामिल नहीं मिला। एक दिन ऐसे ही जा रहा था कि देखा एक काला कलोटा सा बंदा उसके गांव का, काला कलोटा, वो काला कलोटा और हाथ कलोटा, वो घर से निकला और वही हाल है जो इसने सोच रखा है, मुंह मस्जिद की तरफ है, लोटे का मुंह मगरिब की तरफ है, लोटे की टिक्की का मुंह मगरिब की तरफ है, हाथ में दाएं हाथ में लोटा है। तो ये जो एक अरसे से मुर्शिद कामिल की तलाश में सरगर्दां था उसे मुर्शिद कामिल मिल गया। वो गया जाके उसके कदमों में गिर गया, वो बंदा सटपटा गया, ये क्या माजरा है। उसने कहा कि मैं एक अरसे से आपकी तलाश में था हुजूर, बड़े अरसे से आपको ढूंढ रहा था, मुझे आज आप मिले, आज आप मुझे बैत करें, आज आप मुझे मुरीद करें। वो कहने लगा मुझे गलतफहमी हुई है, शायद मेरे मुर्शिद की शक्ल तेरे मुर्शिद तेरे से मिलती होगी, तेरे मुर्शिद से मेरी शक्ल, तू गलतफहमी का शिकार हो गया, तू कॉन्फ्यूजन का शिकार हो गया। मैं मुर्शिद मुर्शिद नहीं हूं, मैं कोई पीर पीर नहीं हूं, मैं तो खुद अदना सा बंदा हूं, जा किसी मुर्शिद कामिल को ढूंढ, तू मेरे पास क्या करने आया है। उसने कहा नहीं हुजूर, मुझे मालूम है मुर्शिद कामिल वही होता है जो अपने आप को छुपाता है, आप अपने आप को छुपा रहे हैं। उसने कहा मैं इस गांव का अदना बंदा हूं, मैं कमी कुमार बंदा हूं, बड़े बड़े लोग इस गांव के मौजूद हैं, जब उनको पता चल गया कि ये पीर फकीरी के चक्कर में पड़ गया है तो मेरी दुर्गत बना देंगे, मुझे मारेंगे, मेरा बुरा हाल कर देंगे। तो उसने कहा नहीं हुजूर, अब तो बात पक्की हो गई, अल्लाह के वली न सिर्फ अपने आप को छुपाते हैं बल्कि कसरे नफसी भी करते हैं, आप अपने आप को अदना कह रहे हैं, अब तो बात बहुत पक्की हो गई, अब तो मैं बैर हो भी जाऊंगा आपसे। हंस गया, उसने देखा कोई देख तो नहीं रहा, उसने कहा चल बात सुन, चल तू मेरा मुरीद, तेरे तेरे
बस आप इसके बाद किसी से जिक्र ना करना। उसने कहा अच्छा ठीक है, बस मेरा काम हो गया, मैं क्यों किसी से जिक्र करूं। वो उसके साथ रहा और एक अरसे तक खिदमत करता रहा। उसके लिए लोटा पानी का भरता, वजू करवाता, मुसल्ले बिछाता, उसके लिए लकड़ियां काट के जंगल से ले आता, घास फूस जो हर बार की खिदमत होती है खिदमत करता रहा। अपने तेज से मुर्शिद बनाया। एक दिन जंगल में गया लकड़ियां काटने के लिए, तो ये अपने मुर्शिद के लिए जंगल से लकड़ियां इकट्ठी कर रहा। उधर से गौसे आजम की सवारी आ रही है, गौस पाक की सवारी आ रही है। तो गौस पाक का जाहो जलाल और चेहरे पे अल्लाह का नूरानी जमाल, जैसे गौस पाक को देखा तो एकदम चढ़ा इधर कर लिया, मुंह फेर लिया। तो गौस पाक सवारी पर सवार है, पास आके आप घोड़े से उतरे, आकर पूछा, आपने देखा उसको देखकर पूछा, बंदे तूने मुझे देखकर बेरुखी क्यों की है? ये जो काम तुमने किया है आज से पहले किसी ने नहीं किया, मुझे देख के मुंह क्यों फेर लिया? फरमाया हुजूर जाने दे। कहा नहीं नहीं तुझे बताना होगा। उसने कहा हुजूर पूछते हैं तो फिर सुन ले, बात यह है कि आप बहुत प्यारे हैं, तुसी बहुत सोहणे हो, आपका हुस्न जमाल जोबत पर है, कमाल पर है, और मैं जिस शख्स का मुरीद हूं वो इतना प्यारा नहीं है, उसका रंग आपके रंग जैसा नहीं है, तो मैंने आपको देखकर एकदम मुंह इधर इसलिए कर लिया कि मेरा दिल आप पर ही ना आ जाए, मैं अपने मुर्शिद से बहुत प्यार करता हूं। तो गौस पाक ने सुना, सुनकर आप बड़े फरहतनाक हुए, खुश हुए। फरमाया तेरा मुर्शिद कौन है? फरमाया फलां बस्ती में रहने वाला। तो आपने आंखें बंद करके उसके बातिन की तरफ निगाह की तो मुर्शिद भी खाली और मुरीद भी खाली, मुर्शिद भी खाली मुरीद भी खाली, लेकिन जो निगाह कर रहा है वो तो खाली नहीं है। गौस पाक ने निगाह की, इस मुरीद की अदालत आई थी, मुरीद की, कि मुर्शिद से इतनी अदीर, मुर्शिद से इतना प्यार, मुर्शिद से ऐसे जान का निस्बत कि मेरे चेहरे को नहीं देखना चाहता तो मैं उसको बहुत प्यार कि जिसके कदमों के नीचे खड़े हो रही है, कि मुझे नहीं देखना चाहता हम अपने मुर्शिद की मोहब्बत में, बस बगा का फरमाया जा मैं तुझे भी फैल लेता हूं तेरे मुर्शिद की फैल वाला खाना। और जिसको तिलावत करते हुए रोना ना आए वो रोने जैसा मुंह बना ले, अल्लाह की बारगाह में लिखा जाएगा कि ये भी रोता हुआ तिलावत करता रहा, रोने जैसा मुंह बना। और बुजुर्गों ने जिसने भी यही कहा है कि नमाज पढ़ो तो अपने ऊपर क्रिया तारी किया करो, रोकर नमाज पढ़ा करो, और अगर रोने की किसी को चज ना आता हो ना रोने का, किसी को तरीका रोने का ना आता हो, बस रोने जैसा मुंह बना ले, अल्लाह ताला उसको रोने वालों में लिख देता है, खुशू और खुजू वालों में लिख देता है। तो सिर्फ मुंह बनाकर बंदा रोने वालों जैसा सवाब ले जा सकता है, तो अगर किसी वली की सोहबत में चला जाए फैज ना मिले, बस जाना तेरा काम है, चला जा, तुझे लगेगा कि दुनिया में कुछ नहीं मिला है, इतना सौदा है वक्त है आप को क्या मिल रहा है, ये उस दिन जाहिर होगा कि क्या मिल रहा है, ये उस दिन पता चलेगा, जाना तेरा काम है, अपना हुलिया बनाओ पाको जैसा बनाओ। ये हुजूर की सुन्नत सब क्यों रखते हैं, सर पे अमामा क्यों बांधते हैं? हम अपने ऊपर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, काली कमली वाली सुन्नत चादर है वो क्यों लेते हैं? हुजूर जैसा लिबास अरबी लिबास क्यों पहनते हैं? मिसवाक क्यों करते हैं? नमाजें क्यों पढ़ते हैं? वो अलग लोग हैं जो जन्नत के लिए नमाजें पढ़ते हैं, अहले सुन्नत तो मुस्तफा की नकल कर रहे हैं, सिर्फ नकल कर रहे हैं, हम तो महबूब की अदाओं की नकल कर रहे हैं ताकि उसकी नकल करते करते हम महबूब को पसंद आ जाए, हम सिर्फ नकल कर रहे हैं अपने महबूब की, क्यों वैसा बन तो नहीं सकते, वैसे बन नहीं सकते, लेकिन शायद कयामत को अल्लाह फरमाए ये बना नहीं है तो क्या हुआ, बनने की कोशिश करता रहा है, कोशिश करता रहा है, तो इसलिए ये कोशिश बड़ी शर्म होती है। बलियों की बारगाह में आओ, लेकिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, फरमाया जो शख्स अपने मुर्शिद के हाथ पर बैत हुआ और उसका इरादा फकत दुनिया का था,
طالب دنیا ہو رہا ہے اس کی غرض یہ تھی کہ مجھے اپنی پیر کی بارگاہ سے یہ مل جائے یہ مل جائے یہ مل جائے سوداگر بن کے آیا تاجر بن کے آیا فرمایا قیامت کے دن اللہ اسے نگاہ رحمت نہیں فرمائے وہ نگاہ رحمت خداوندی سے خالی رہے اور فرمایا جب اپنے شیخ کے ہاتھ پر بیٹھ گئے حدیث شریف کے الفاظ تو رضا ربانی کے لیے بیٹھ گئے اللہ کی رضا کے لیے بیٹھ گئے تاکہ مولا تم سے راضی ہو جائے خدا تم سے راضی ہو جائے آج کل بہت سارے لوگ وہ آتے ہیں مرشد کی بارگاہ میں لیکن حاجات کی پنڈ پہلے مان کے لاتے ہیں اور آتے ہی کھول دیتے ہیں سرکار کھلا نہیں سرکار کھلا نہیں سرکار کھلا نہیں سرکار کھلا نہیں معلوم یہ ہوا تم نے اپنے مرشد کو صرف اپنی دنیا سمجھا ہے دنیا والا سمجھا ہے تم اس سے دنیا لینے آئے ہو کبھی اس سے وہ تو مانتے کہ اس کا یہ خود ولی ہے کبھی اس سے خدا کی معرفت مانتے کبھی اس سے خدا کی معرفت مانتے کبھی اس سے توحید والا خزانہ مانتے کبھی اس سے رسالت والا خزانہ یہ تو وہ دے رہے تو ہی نادا چند کلیوں پر قرار کر گیا ورنہ گلشن سے علاج تک لیے داما